हेलो हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी। आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का वेलकम है बेदलसू ब्लॉग में। और आज मैं बनाऊंगी लहसुन प्याज की सिलवट्टे से बनी हुई चटनी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए ये मैंने साबित धनिया लिया था और ये हमारा थोड़ा सूखा नहीं था धनिया, और मैं सिल से बनाऊंगी। तो देखिए मैंने पहले तो इसको थोड़ा सा गर्म कर लिया था, जिससे बहुत ही आसानी से ये पिस जाती है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। तो देखिए गर्म करके मैंने और सिल से अब पीस रही हूँ मैं। और ये चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है, और ये इतनी टेस्टी होती है कि आप खाना से भी ज़्यादा हमारी चटनी को खाओगे। और आप बनाइए घर पे और बताइए कैसी लगी चटनी। और इसके लिए देखिए मैंने थोड़ा सा लहसुन पीस के रखा था। लहसुन थोड़ा ज़्यादा था और एक गंठी केवल प्याज की थी। वैसे तो हम इस चटनी को मिक्सी से ही पीस सकते हैं, लेकिन आप सिलवटने से पीस करके खाइए तो इस टेस्ट है वो दोगुना हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगती है ये। और आप सब्जी बनाओ या ना बनाओ, लेकिन पूरी पराठे किसी के भी साथ खा सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी बनती है। और हमने यहाँ पर हमारे जो शाम के पराठे रखे थे उसके साथ खाई थी, बहुत ही टेस्टी लगी थी। तो देखिए धनिया मैंने पीस लिए हैं सारे, और इसमें से लाल मिर्च डालूँगी। और थोड़ी सी मेरी पिसी रखी थी, थोड़ी लाल मिर्च हो जाती हैं हरी के रखे रखे तो वो थी, तो मैंने उसको भी डाल लिया है यहाँ पे। तो क्योंकि अभी सर्दी वाला मौसम है तो धूप नहीं निकल पा रही, तो इसे नहीं सुखा पाएंगे, तो हम ये व्यर्थ कहाँ फेंकेंगे, इसी में यूज़ कर ले रहे हैं। और यहाँ पे देखिए नमक डाल लिया है, क्योंकि मिर्च है जो हमारी आसानी से पिस जाएंगी और जल्दी भी पिस जाती हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने ये इतना सारा लहसुन लिया था, इसमें से आधा लहसुन को मैं पीस लूँगी और आधा छोड़ लूँगी, जो मैं ऐसे ही सजे इसमें इससे तड़का लगाऊंगी मैं। और आपको यह सजा खाना ना पसंद हो तो आप पीस करके भी खा सकते हो। और यहाँ देखिए थोड़ी सी प्याज थी छोटी सी एक, तो मैंने उसको भी डाल लिया है। और ये थोड़ी उगा आई थी, पत्ते दे आई थी, तो मैंने उसके पत्ते भी इसी में डाल लिए हैं, क्योंकि होते तो प्याज के ही पत्ते हैं। तो लहसुन प्याज थोड़ी टाइट पीसती है। तो इसके लिए मैं थोड़ा सा नमक डाल लूँगी यहाँ पे, तो ये आसानी से रिस जाएंगे इसमें। और मैं अभी थोड़ी ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं डाल पा रही हूँ, क्योंकि मेरी इतनी अभी तबीयत नहीं है सही है। तो थोड़ी थोड़ी सी क्लिप मैंने सोचा चटनी बनाई है तो मैं चटनी को ही डाल देती हूँ, ज़्यादा वीडियो तो मैं अभी नहीं डाल पाऊँगी। देखिए मेरा सारा मसाला पीस के रेडी हो गया है, मैंने सब कुछ इसमें पीस लिया है, बस केवल छौंकना बाकी रह गया है। तो इसके लिए मैं सरसों का तेल यूज कर रही हूँ। आप चाहे तो किसी का भी कर सकते हो, लेकिन ये सरसों के तेल में ज़्यादा टेस्टी बनती है। और थोड़ा सा ज़्यादा तेल लगाना पड़ता है इसमें, तभी ये अच्छी बनती है, क्योंकि ये मसाले भुनने में थोड़ा ऑयल ज़्यादा लगता है और तभी टेस्टी भी बनती है। ये जब ऑयल होगा तभी अच्छी बनेगी। और देखिए मैंने आज जो आधा लहसुन मेरा बाकी बचा था, मैंने उसको थोड़ा सा कुचल लिया है। तेल को हम धीमी आंच पर ही गरम करेंगे, क्योंकि एकदम बहुत जल्दी से गरम हो जाएगा, केवल गरम ही होगा बस, अच्छे से पकेगा नहीं ये, तो फिर महक आएगी। और यहाँ पर थोड़ी सी मैंने हल्दी डाल दी थी, और हल्दी मेरी थोड़ी सी ख़त्म हो गई थी, तो मैंने उसमें थोड़ा सा पानी डाल के और इसमें डाल दिया है। देखिए तेल मेरा बिल्कुल रेडी है गरम होके। तो इसमें मैं ये लहसुन मैंने कूटा था उसको डाल देंगे। और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक भूंज देंगे। और सर्दी वाला मौसम है अभी, और सर्दी वाले मौसम में तो ये बहुत ही अच्छी लगती हैं, पूड़ी पराठे वगैरह से के साथ खाओ। और गर्म भी होता है लहसुन, थोड़ा सेहत के लिए अच्छा भी होगा। तो यहाँ देखिए ये चटनी मैंने बनाई थी, मेरा लहसुन
भुन रहा है उसके बाद हम डाल देंगे चटनी। लहसुन को ज़्यादा ब्राउन होने तक नहीं भूनेंगे, हल्का सा ही हमको भूनना है, क्योंकि जब चटनी पकती है तो उसके साथ बिल्कुल पिस की तरह हो जाता है ये, फिर खड़ा खड़ा नहीं रहता है। तो थोड़ा सा ही भूनेंगे, इसको ज़्यादा नहीं जलाएंगे। और यहाँ पे देखिए हम काफ़ी देर तक इसको भूनेंगे, क्योंकि लहसुन प्याज हमारा कच्चा नहीं रह जाए, पक जाए अच्छे से। तो 5 से 6 मिनट तक हम लगातार भूनेंगे मीडियम गैस पर। तो देखिए हमारा ऑयल और मसाला है वो अलग अलग होने लगेगा। देखिए मेरा कैसा हो रहा है, बस उसी तरह से होगा। चार से 5 मिनट इसे अच्छे से चलाएंगे। और खुशबू भी देने लगा, क्योंकि लहसुन प्याज जब भूनता है तो बहुत अच्छी महक छोड़ देता है। और फिर उसके बाद डाल देंगे हम पानी, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। फिर उसके बाद इसे उबाल आने तक खकोते रहेंगे इसको। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे, जैसे हमारे नीचे जले ना मसाले। और गैस को मीडियम ही रखेंगे। और देखिए कुछ देर बाद कुछ ऐसा ऑयल ऊपर आ जाएगा। फिर उसके बाद बिल्कुल धीमी गैस पर करके छोड़ देंगे कुछ देर के लिए, और 10 से 15 मिनट के लिए इस चटनी को हम पकाएंगे। और जब तक पकाएंगे नहीं, अच्छी नहीं बनेगी हमारी। देखिए 10 से 15 मिनट हो चुके हैं मेरी चटनी को, और कितनी अच्छी से एकदम गाढ़ी गाढ़ी हो गई है। और परोस लेंगे इसको एक बर्तन में, जिससे कढ़ाई में अजीब सी स्मेल आने लगती है। और ये चटनी आलू के पराठों के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। मेरे घर पे सब लोग बहुत ज़्यादा इस चटनी को पसंद करते हैं। सब सब्जी ना हो फिर भी खाना आसानी से खप जाता है बहुत अच्छे से, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है चटनी से। तो यहाँ देखिए मेरी चटनी बिल्कुल बन करके तैयार हो गई है। और देखिए कितनी अच्छी लग रही है, और जितनी अच्छी ये दिखने में लग रही है उतना ही टेस्ट इसमें खाने में होता है। खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। और सर्दियों में तो इसका टेस्ट ही अलग होता है, तो बहुत ही अच्छी लगती है। और नुकसान भी नहीं देती है ये खाने में सर्दियों में, क्योंकि ठंड वाले मौसम में ही बनाई जाती है अधिकतर ही। और यहाँ पे देखिए थोड़े से पराठे रखे थे जो मैंने शाम को बनाए थे, उसी को मैं गरम कर लूँगी, क्योंकि इसके साथ बहुत ही अच्छी लगती है। और अभी सर्दियों वाला मौसम है तो ये ख़राब भी नहीं हुआ है, तो मैं गरम कर लूँगी इसी को। देखिए हमारी जो चटनी बची थी कढ़ाई में, उसी में मैंने लगा ली है सारी पराठे पर। तो आप लोग भी बनाइए अपने अपने घरों में सर्दियों के मौसम में चटनी लहसुन प्याज वाली, और बताइए कैसी लगी खा करके। और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। और मेरी वीडियो कैसी लगी और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी। तो आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए आलू के पराठे से गरम गरम चटनी। और ये चटनी सबसे ज़्यादा मेरी मम्मी को अच्छी लगती, तो सबसे पहले हम उन्हीं को देंगे आलू के पराठे और चटनी। उसके बाद हम खाएंगे। तो आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए चटनी आलू के पराठों से। तो अब मैं अपनी वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलूंगी एक अच्छी सी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। बनाइए चटनी और खा के बताइए कैसी लगी। तब तक खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए।